हनुमान जी इतनी ज्यादा शक्तिशाली क्यों है? दरअसल हनुमान जी के अंदर कई सारी गॉड्स की शक्ति है। नंबर 1, गरुड़ देव। दोस्तों, गरुड़ देव कितने ज्यादा शक्तिशाली हैं, यह बात तो सभी लोग जानते हैं। गरुड़ देव की शक्ति भी हनुमान जी के भीतर ही है। नंबर 2, नरसिंह अवतार। दोस्तों, नरसिंह अवतार इतना ज्यादा शक्तिशाली है, यह बात तो सभी लोग जानते हैं। नरसिंह अवतार को हराने के लिए महादेव को भी एक शक्तिशाली अवतार लेना पड़ा था। नंबर 3, वराह अवतार। दोस्तों, वराह अवतार भगवान विष्णु का है और इसी अवतार की सहायता से एक बार भगवान विष्णु ने पूरे धरती को उठा लिया था और इस अवतार की सारी शक्ति हनुमान जी के भीतर है। नंबर 4, हेगड़ीव अवतार। दोस्तों, एक और भगवान विष्णु ने इसे अवतार की सहायता से एक बहुत ही शक्तिशाली राक्षस को मारा था और यह अवतार की सारी शक्ति हनुमान जी के भीतर